सबसे पहले तो ये मैं इंस्टीट्यूट ऑफ एक्सप्लोरेशन को उनके गोल्डन जुबली की बधाइयां देना चाहते हैं हम, ढेर सारी बधाइयां। और जैसे आप ये सब स्पोर्ट्स एक्टिविटी और सब करा रहे हैं, एक्सपेडिशंस करा रहे हैं, माउंटेनियरिंग वो सब आप कराते रहिए, एंड इट्स रियली ग्रेट। और आई थिंक वी विल गो विद आवर, अब हम हमारी एवरेस्ट की जर्नी स्टार्ट करना चाहेंगे। हम कोशिश करेंगे कि हम आपको एवरेस्ट तक पहुंचा सके हमारे साथ, हमारे फोटोग्राफ्स और वीडियोस के थ्रू। अदिति जी, 2 मिनट का जी मैं थोड़ा सा मैं माफ़ी चाहूँगा आपसे, 2 मिनट के लिए। आपके पहले एक जो मलय मुखर्जी थे वो फोन लाइन में है, क्योंकि उनके पास में एक टेलीफोन मतलब नेट का कनेक्टिविटी नहीं है, जिसके कारण वो जी कुछ मैसेज देना चाहते हैं। तो मैं आशा करूँगा आप माइंड नहीं करेंगे, 2 मिनट के लिए मैं सिर्फ उनका एक वो फोन लाइन में है कर देता हाँ हूँ, फिर जी उसके हाँ बाद आप कंटिन्यू कर लीजिएगा। आई होप यू डोंट श्योर, माइंड। नो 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 श्योर प्रॉब्लम। श्योर, कंटिन्यू। ओके ओके। मौलवी दा लाइन में है? हेलो मुलादा ऑनलाइन है। दादा हेलो, हाँ नमस्कार। नमस्कार नमस्कार नमस्कार, शुभ शुभ সন্ধ্যা। সন্ধ্যা। আসলে ইন্টারনেটের প্রবলেম সেটা সবাই জানে, আমি যেখানে থাকি হাওড়াতে। আচ্ছা এই আছে অনুজা অদিতি আছে লাইনে? অনুজা অদিতি আছে? আমি অনুজা অদিতিকে আমি অনলাইনে নিয়ে নিচ্ছি, আচ্ছা আচ্ছা, দাঁড়ান ওদেরকে একটু নিয়ে নিচ্ছি। হ্যাঁ অনুজা অদিতি লাইনে আছে। তাই না? আছে না? হ্যাঁ আচ্ছা, হ্যালো জি, অনুজা অদিতি, হাই, হ্যাঁ শুন জি জি রয়া? জি, নমস্কার। হ্যালো, হ্যাঁ শুনতে পাচ্ছে শুনতে পাচ্ছে। অনুজা আচ্ছা শুনতে অদিতি, পাচ্ছি। আপ অগর আপনি ক্যামেরা কো অগর আপ অন কর দো তো মলেদা শুন পায়েঙ্গে, কম সে কম দেখবা, বাকি লোক দেখ পায়েঙ্গে। হ্যাঁ হ্যাঁ শুনতে পাচ্ছে আপনাকে। আচ্ছা, হ্যাঁ आप लोग सुन रहे हैं ना? जी हाँ जी जी मलय जी, सुन रहे हैं। नमस्कार, शुभ সন্ধ্যা। আচ্ছা আচ্ছা ঠিক আচ্ছা, ঠিক আছে ঠিক আছে। প্রবলেম আর আমার যেটা বলার, যে 50 ইয়ার্স ইনস্টিটিউট অফ এক্সপ্লোরেশনের সেই 50 বছর, এবং 50 বছরটা অনেক গর্বের, একটি পর্বতারোহী পর্বতারোহণ অর্গানাইজেশনের ক্ষেত্রে অনেক গর্বের। এবং আজ একটি বিশেষ দিন, যে দিনে ছন্দা এভারেস্ট এবং কাঞ্চনজঙ্ঘা আরোহণ করেছিল, অবশ্যই একটি বিশেষ দিন, এবং এটা ইতিহাস তৈরি হয়ে গিয়েছিল পশ্চিমবঙ্গ তথা ভারতবর্ষের বুকে। তো সেই দিনটাকে একটা উইশ করা, এবং সাথে 50টা বছর, যেটা বললাম সত্যি গর্বের, কারণ একটা পর্বতারোহণ সংস্থার কাছে 50 বছরটা একটা বিশাল ব্যাপার। অনেক ঘটনা, অনেক ভালো খারাপ নিয়ে একটা অর্গানাইজেশনকে চলতে হয়, আর দীর্ঘদিন ধরে আরতিদির সাথে সম্পর্ক আমার, একটা অর্গানাইজেশনকে এত বছর ধরে চালিয়ে নিয়ে চলেছেন, এবং অবশ্যই আরো অনেক মানুষের ভূমিকা আছে। আমি প্রত্যেককে উইশ করছি, এবং আমার মনে হয় খুব বিশেষ কিছু বলার নেই। আর যেটা বললেন যে মানে প্রযুক্তির বিড়ম্বনা, যে ইন্টারনেট এর খুব প্রবলেম, আর অদিতি আর অনুজাকে আমি কংগ্রাস জানাতে যাই। অ্যাকচুয়ালি অদিতি আর অনুজার যে মা অনিতা ম্যাডাম, অনিতা ম্যাডামকে সাথে মানে এক্সপিডিশন কিয়া থা 2008 মে, और सूरत में भी मैं उसके घर में गया, वो तब बहुत छोटी थी, जब हम लोग 2008 में एक्सपीडिशन किया अदिति मैडम के, अनीता मैडम के साथ, तब से फ्रेंडशिप है। 2 साल पहले उसके घर में भी मैं जा चुका हूँ, तो बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा क्लाइम करते हैं, और आने वाले दिन में मेरे ख्याल से तो सब रिकॉर्ड तोड़ देगा ये दो बहन ने। हाँ तो ठीक है, उसके लिए भी बधाइया मेरे तरफ से। अच्छा तो जाइ हो, नोटिस को थैंक्स जानाच्छी आमी। আর নবী তুমি শুনতে পাচ্ছ? হ্যাঁ হ্যাঁ শুনতে তো পাচ্ছি। শুনতে পাচ্ছি তো, হ্যাঁ তো যাই হোক, এটাই বলার। আমাকে নবী বলেছিল যে একটা কোনো অভিজ্ঞতার কথা বা এরকম কিছু শেয়ার করতে, বা যে স্ট্রাগল থেকে সাকসেসের যে একটা স্টোরি। আসলে আমরা দীর্ঘ বছর ধরে আমি অভিযান করছি, তো সেই আমি আমাদের অর্গানাইজেশন হাওড়া ডিস্ট্রিক্ট মাউন্টেনিয়ার্স অ্যান্ড ট্রেকার্স অ্যাসোসিয়েশন, সেখান থেকে 1998 সালে আমি পাহাড়ে যেতে শুরু করি। মাঠাবুরু পাহাড় থেকে আমার পাহাড় চড়া শুরু হয়। তো তারপর 1998 সাল থেকে যখন আমি রক ক্লাইম্বিং কোর্সে মাঠাবুরু পাকি পাহাড় এই অঞ্চলে গেলাম, তারপর 1999 সালে যেহেতু আমি লং ডিস্টেন্স রান করতাম এবং ফুটবল খেলতাম, তো সবাই বললো যে একটা এক্সপিডিশন হবে, তো তুই যেতেই পারিস। তো সেরকম ভাবে আমি পরের বছর 1999 সালে কেদারডোম অভিযানে যাই, আমাদের স্বরাজ ঘোষের নেতৃত্বে অভিযান হয়, সফল আরোহণ হয়েছিল, কিন্তু আমি তখন ট্রেকিং মেম্বার ছিলাম, তখন আমি বেশি কোর্স করিনি। তো সেই সময় আমি
ক্যাম্প ক্যাম্প ওয়ান থেকে বেস ক্যাম্প মনে আছে আমার, বেস ক্যাম্প তপোবন হয়েছিল, তারপর শিবলিং এর সাউথ ফেসের তলায় অ্যাডভান্স বেস ক্যাম্প ছিল, এবং তারপর কীর্তিবামক পেরিয়ে গিয়ে আমরা ক্যাম্প ওয়ান করেছিলাম, সেই ক্যাম্প ওয়ান পর্যন্ত গিয়েছিলাম। তো সেই আমার প্রথম হিমালয় দর্শন। আর সেই তারপর থেকে 1999 সাল থেকে 2019 সাল পর্যন্ত কন্টিনিউ অভিযান করে যাচ্ছি, ভালোবেসে যাই, প্রচুর মানুষ আমাকেও ভালোবাসে, আমিও তাদের ভালোবাসি, প্রত্যেককে সম্মান দেওয়ার চেষ্টা করি। আর এইভাবেই প্রত্যেক বছর অভিযান হচ্ছে, সেইভাবেই করতে করতে 2004-এ প্রথম ক্লাইম্ব করি, তার মধ্যে কোর্স করে ফেলেছিলাম। খুব হাওড়ার ভট্টাচার্য পাড়ার খুব সাধারণ একটা বাড়ি থেকে জন্ম, যেটা আমি প্রত্যেকের কাছেই বলবো যে চেষ্টা থাকলে অনেক কিছু করা যায়, সেটা একটা আমি অনেক বড় উদাহরণ। তার কারণ 2003 সালে এই স্বরাজ ঘোষের নেতৃত্বে আমরা দুজন সদস্য গঙ্গাসাগর থেকে গমু খেটে যাই, 2500 কিলোমিটার রাস্তা। তো পৃথিবীতে হয় না বলে এরকম কিছু হয় না, কখনোই হয় না, যে যেটা মানুষ ভাবে সে কাজটা কিন্তু করতে পারে, চেষ্টা করলে হয়। তো সেই 2500 কিলোমিটার রাস্তা 90 দিনে পাড়ি দিয়েছিলাম। রতনদা, তখন আমার রতনদার কথা বলতেই হবে, তার কারণ 26 জানুয়ারি 2003 যখন আমরা ট্রেকটা শুরু করছি গঙ্গাসাগর থেকে, সেই সময় রতনদাদের একটা টিম, সেদিনে সম্ভবত ওরা একটা শীতকালে ট্রেক শেষ করেছিলেন ওনারা, তো ওনারাও আমাদেরকে উইশ করেন সেই প্রথম দিন, তার সাথে আমাদের ক্লাব মেম্বাররাও ছিল। যাই হোক, এইরকম ভাবেই অ্যাডভেঞ্চার জীবন চলতে থাকে। প্রচুর সাইক্লিং করতাম তখন, আমি অনেক সাইক্লিং করতাম, বর্তমানেও করি, মাঝের অনেকগুলো বছর সেভাবে দূরে কোথাও যাওয়া হয়নি, কিন্তু তখন আমি অনেক সাইক্লিং করতাম। তো সেইভাবে 2004-এ প্রথম সামিট CB14, তারপর থেকে প্রত্যেক বছর অভিযান, হিমালয়ের ডাকে চলে যাওয়া, 2007-এ কামেট আরোহণ, 2008-এ শতপন্থ। সেই শতপন্থ অভিযানেই আজকে যে অদিতি অনুজা রয়েছে সুরাট থেকে, ওরা সেই ওর মা অনিতা বৈদ্য একই সাথে আমরা অভিযানে যাই শতপন্থ এক্সপেডিশনে, আমরা হাওড়া ডিস্ট্রিক্ট ক্লাব, হাওড়া ডিস্ট্রিক্ট মাউন্টেনিয়ার ট্রেকার অ্যাসোসিয়েশন ও IIF ইন্ডিয়ান মাউন্টেন ফাউন্ডেশনের লেডিস টিম বিমলা নেগির নেতৃত্বে তখন শতপন্থ অভিযান হয়, এবং আমরা একই সাথে দুটো টিম আরোহণ করি শতপন্থে 2008 সাল। তারপর থেকে 2009-10 এরকম ভাবে হচ্ছে, ভালো খারাপ স্বপ্নেই আসলে আমাদের চলতে হয়। অনেক কাছের মানুষকে হারিয়েছি যারা রক ক্লাইম্বিং, পাহাড় চড়া শিখিয়েছেন, এরকম শিক্ষকদেরও হারিয়েছি, অনেক অনেককে হারাতে হয়েছে। আর এইভাবে যেতে যেতে এমন একটা সময় এলো যখন অনেক ভালো ভালো মাউন্টেন ক্লাইম্ব করছি, 2012-এ কুন তিনটে তখন 7000 মিটার ক্লাইম্ব হয়ে গেছে, অনেকগুলো 6000 মিটার ক্লাইম্ব হয়ে গেছে, সেরকম সময় অনেকেই বলছে এভারেস্ট তোর যাওয়া উচিত, তুই এভারেস্ট অন্তত চাল যাওয়া, যা একবার। তো সেরকম ভাবেই তখন দেবাশিস দা, আপনারা চেনেন দেবাশিস বিশ্বাস, 2010-এ এভারেস্টে আরোহণ করেন সেই দেবাশিস দা, দেবাশিস দাই স্পেশালি আমাকে খুব উৎসাহ দেয়, এবং তার বন্ধু গোবিন্দ দাস চৌধুরী, যে মলয় অন্তত তোমার এভারেস্টে যাওয়া উচিত। তো সেইভাবেই আমি ঝাঁপিয়ে পড়ি, এবং তার আগে প্রি এভারেস্ট করেছিলাম, প্রি এভারেস্ট এক্সপিডিশন একটা করেছিলাম মাউন্ট নুন 2014 সালে। তো সেইরকম ভাবেই 2014 সাল থেকে একটা প্রিপারেশন নিতে শুরু করি। অবশেষে 2015 সালে আমরা যাই, আপনারা জানেন 2015 সালের 25 এপ্রিল একটি ভয়াবহ ভূমিকম্প হয়, এবং আমাদের দলের সেই সদস্যরা, আমি, সত্যরূপ সিদ্ধান্ত, রমেশ রায়, রুদ্রপ্রসাদ হালদার, সৌরভ সিঞ্চন মণ্ডল ও কিরণ পাত্র, আমরা তখন গৌরবসেপে ছিলাম। তো একটি ভয়াবহ দিন সেদিনটা গিয়েছিল, তারপর আমরা ফিরে আসি। তো অনেক স্ট্রাগল করে যেতে হয়, প্রত্যেকেই স্ট্রাগল করে যায়, প্রত্যেকেরই স্টোরি আছে, এরকম নয় যে আমি কষ্ট করে গেছি আর অন্য লোকেরা কষ্ট করে যায় না, তা নয়, প্রত্যেকের নিজস্ব একটা স্টোরি থাকে, স্ট্রাগলের একটা জায়গা থাকে, আমার আমারটা আমার মতো করেই আমি বলছি। তো সেইভাবে ফিরে এসে কখনো ভাবিনি যে 2016 সালে আবার যেতে পারবো, তার কারণ অনেক অর্থ খরচের একটা ব্যাপার থাকে, অভিযান ক্যান্সেল হয়ে গেছে, এরকম ভাবে যখন ভাবছি আর পারবো না, সেরকম সময় অনেক মানুষ, মানে অগণিত মানুষ আমার পাড়ায়, আমার এলাকায় আমাকে ভীষণ ভালোবাসে, আমি যে মাঠে প্র্যাকটিস করি সেখানে তো প্রচুর মানুষ আমাকে সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিয়েছিল, তারা চেয়েছিল যে অন্তত আমরা মলয়কে দেখতে চাই, এবার হচ্ছে শীর্ষে সে আরোহণ করেছে। সেইভাবেই সবার শুভকামনা, সবার আশীর্বাদ নিয়ে অবশেষে আমাদের ক্লাব সদস্য, ক্লাবের ছোট থেকে বড় সবাই, সেই রকম ভাবে আমরা 2016 সালের 21শে মে
ভোর 5:25 আমরা আরোহণ করেছিলাম। আর শুরুতে যেটা বলা হলো দুবার, আসলে এরকম ভাবে দুবার ব্যাপারটা ঠিক না, আমি জানি না, মানে ভুল বলছি না, আসলে আমি এভারেস্টে আরোহণ করেছিলাম ভোর 5:25। সামিট করে যখন নেমে আসছি, হিলারি স্টেপ দিয়ে নেমে এসেছি, তখন পেম্বাজি রমেশ রায় এবং রুদ্রকে নিয়ে পেম্বাজি আসছিলেন। তো আমি পেম্বাজিকে ভীষণ মানি, হিমালয়ের সেই পথ প্রদর্শক আমার, আমি প্রচন্ড মানি সেই মানুষটিকে, আমাকে উনি খুব ভালোবাসতেন। তো আমি তখন ইচ্ছা প্রকাশ করি যে আমি আর একবার যাবো ওপরে, তার কারণ আমার জীবনের সব থেকে বড় অ্যাচিভমেন্টটাই উনি থাকবেন না আমার পাশে। তো উনি তখন বুঝেছিলেন, একটি মুচকি হেসেছিলেন। অনেক স্টোরি, এত কিছু এখানে বলতে পারবো না বা এত কিছু বলার সময়ও না। তো সেইভাবে আমি আবার ওখান থেকে উঠতে শুরু করি। তো যার ফলে ভোর 5:25 সময় যেরকম আমার ছবি আছে এভারেস্টের সামিটে, 8:30 সময় আমার ছবি আসছে এভারেস্টের সামিটে। তখন যাই হোক, সেইভাবে সুস্থ শরীরে ফিরে আসি এবং এই কাজটা অবশ্যই মানুষের ভালোবাসা, প্রচুর মানুষের ভালোবাসা অবশ্যই, তার সাথে ছোট বড় মানে বিভিন্ন বয়সের মানুষ, মানে তাদের গুরুজনদের আশীর্বাদ, ছোটদের ভালোবাসার জন্যই এই কাজটা করতে পেরেছিলাম। তারপর বিভিন্ন দেশের বাইরেও অভিযানে গিয়েছি, একে একে এইভাবেই হচ্ছে। তো চেষ্টা করলে হয়, হার্ডওয়ার্কে কোনো বিকল্প নেই। আজকের দিনও মাঠে প্র্যাকটিস করি আমি, প্রত্যেক দিন কিন্তু প্র্যাকটিস করি। এখন লকডাউনের সময় মাঠে যাওয়া হচ্ছে না, মাঠ আমাদের বন্ধ, কিন্তু চেষ্টা করি সামনে একটি বাগানে বা একটু স্পেস পেলে সেখানে একটু প্র্যাকটিস করে নেওয়ার। তার কারণ মানে সস্তায় কিন্তু কিছু হবে না। আর নতুন প্রজন্মের কাছে একটাই কথা বলবো, প্রচুর ভালো ছেলে মেয়ে এই মুহূর্তে ক্লাইম করছে, তারা অ্যাডভেঞ্চার করছে এবং তারা আস্তে আস্তে এগিয়ে যাক, উত্তর উত্তর বৃদ্ধি পাক এবং খুব ভালো কাজ করছে, প্রচুর পড়াশোনা করে। আমি সবার আর নাম নিচ্ছি না, একজন একজন করে এরকম কারো নাম নিচ্ছি না, কিন্তু বর্তমানে খুব ভালো ভালো ছেলে মেয়ে, তারা খুব ভালো কাজ করছে। আমার মনে হয় তারা একদিন আরো বড় হবে, অনেক বড় কাজ করতে পারবে। আর একবার আমি যে কজন শ্রোতা বন্ধু অন্তত শুনলেন, আমি লাইভে আসতে পারলাম না, তার কারণ খুব মানে অসুবিধা, ইন্টারনেটের প্রবলেম এর এখানে, আমি প্রত্যেককে শুভেচ্ছা জানাচ্ছি এবং প্রত্যেককে একদম থ্যাংক ইউ। উনোনে শায়দ আপকো বাংলা মে বাতায়া থা, আপকো সমঝ মে না আয়া হোগা। তো 2008 में उन्होंने आपके मम्मी जी के साथ, अनिता जी के साथ, उन्होंने सत्यपंथ के एक्सपेडिशन के समय में वो लोग साथ में ही थे और वो आप लोगों के घर में भी गए हुए, यही वो बता रहे थे। तो अब आप अपना चालू कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। ये थे हमारे वो आपके मम्मी को तो हम हमारी प्रिपरेशन के बारे में बता रहे थे कि हमने मणिरंग क्लाइंब किया, मैंने 2018 अगस्त में। उसके बाद हमने साथ में नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग से एक मेथड ऑफ इंस्ट्रक्शन कोर्स हमारा बाकी था, वो कोर्स कंप्लीट किया। उसके बाद हमारा पर्सनल एक्सपीडिशन प्लान करके स्टॉक कंग्री का विंटर एसेंट करने गए थे। वो हमसे समिट तो नहीं हुआ था पर उसमें काफी अच्छी हमारी प्रैक्टिस हो गई और -45 degrees अराउंड का टेम्परेचर था वहाँ, तो इस हिसाब से हम काफी ट्रेनिंग हो गई हमारी। उसके बाद हम नेक्स्ट 2019 फरवरी में हम अकांकागुआ क्लाइंब करने गए, जो साउथ अमेरिका का हाईएस्ट पीक है, और अगर हिमालयन रेंज को ना गिने तो वो वर्ल्ड का हाईएस्ट पीक है, तो वो क्लाइंब किया। अब ये जो पीक था वो हमारा एग्जाम पीक या टेस्ट पीक कह लो से वैसा था कि अगर इस ये पीक जब हम क्लाइंब करने जाएं तब हम अगर अच्छा परफॉर्म करेंगे उसमें हमारा परफॉर्मेंस कैसा रहता है, समिट होता है नहीं होता है, कैसा मतलब पूरी जर्नी उसकी कैसी रहती है, उससे हम डिसाइड करने वाले थे कि हम इसी साल एवरेस्ट करेंगे कि नहीं करेंगे। तो उसमें हमारा परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा था, हम 25 to 27-28 kg का वेट उठा के हमें चलना पड़ता था, तो उस हिसाब से हमारा काफ़ी अच्छा रहा उसमें, इसलिए हमने डिसाइड किया कि हम इसी साल एवरेस्ट क्लाइम करेंगे। उसके बाद हमने
में हमने क्लाइंब करने का डिसाइड किया एवरेस्ट। तो अब एवरेस्ट क्लाइंब करने में जर्नी, जैसा मैंने आपको बताया कि साउथ साइड से रूट काफी लंबा है। नाउ काफी लंबा है का मेरा मतलब था कि नॉर्थ साइड पे तो बेस कैंप तक कार्स जाती है, ट्रक्स जाती है, ये सब है। पर जब साउथ साइड से क्लाइंब करने जाते हैं तो बेस कैंप तक पैदल जाना पड़ता है, और कम अराउंड 8 दिन जैसे लगते हैं बेस कैंप पहुंचने में ही। पर उसमें भी हमें 15 दिन लगे, क्योंकि यूजुअली एवरेस्ट क्लाइंब करने जाते हैं लोग तो तुरंत एवरेस्ट क्लाइंब नहीं करते, उससे पहले एक प्रैक्टिस पीक, प्री एवरेस्ट प्री करते एवरेस्ट कह हैं। लो उसे, वो क्लाइंब करते हैं हम। और तो वो क्लाइंब करने के लिए हम लोग ने लोहुचे करके एक पीक था, वो क्लाइंब किया था रास्ते में, और इसलिए वो बेस कैंप से पहले ही पीक आ गया था, पीक आता है, तो इसलिए हमें 15 दिन लगे बेस कैंप तक पहुंचने में। आई थिंक अदिति आगे की जर्नी समझेंगे। तो बेसिकली लुकला करके एक छोटा सा विलेज है, और लुकला विलेज इज द लास्ट विलेज, वहीं तक जाता है प्लेन। उसके बाद हमें चलना शुरू करना पड़ता है। तो ये जो पिक्चर है वो हम लुकला पहुंचे और हमने चलना चालू कर दिया उसके बाद की है। एवरेस्ट बेस कैंप तक का पूरा रास्ता बहुत ही ब्यूटीफुल है, एकदम सुंदर है। बहुत सारे वहाँ पे वेजिटेशन बहुत अच्छा है, फ्लावर्स, अगर जो सीजन रहता है वो सीजन फ्लावर्स का सीजन रहता है, तो वहाँ पे फ्लावर्स और वेजिटेशन बहुत ही सुंदर है। तो रास्ते में बीच बीच में ऐसे स्टोन्स भी उन्होंने इंस्क्राइब किए हुए हैं। ये स्टोन पे जो उनके होली मंत्र रहते हैं, जैसे ओम मणि पद्मे हम है, वैसे मंत्र लिखे हुए रहते हैं। और पूरे रास्ते में मतलब बीच बीच में ऐसे बहुत बहुत सारे स्टोन्स हैं, और छोटी छोटी मोनेस्ट्रीज भी आती है जहाँ आप प्रे कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। और एवरेस्ट बेस कैंप तक का रास्ता है, उसमें छोटे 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 गांव हैं बीच बीच में। बीच में जंगल है, फिर गांव है, फिर जंगल है, फिर गांव है। तो वो गांव में हम यूजुअली हमारा नाइट हॉल्ट करते हैं। तो ये जो पिक्चर है, जैसे हमने कहा कि बहुत ही सुंदर रास्ता है, तो ये रास्ते की पूरी बेस कैंप तक के रास्ते की पूरी फोटोज हैं। और ऐसे टी हाउसेस थे जहाँ हम रात गुजारते थे। ये टी हाउसेस जो हैं, ये जो गेस्ट हाउस लिखा है वो आपको ऐसे दिख रहा है जैसे होटल हो या कुछ, पर जब हम इनके अंदर जाते थे तो वो सिर्फ एक कमरा है जिसमें सिर्फ एक सामने आपको बिस्तर दिखेगा, एक छोटा सा बल्ब होगा, और ना वहां पे बाथरूम है ना कुछ है, और आप चार्ज भी नहीं कर सकते, आपके फोन या कुछ भी रहता है तो उन सब के लिए आपको मतलब वहां पे कोई कमरे में ऐसी कोई सुविधा नहीं रहती है। तो ऐसा था पूरा रास्ता। आफ्टर आई थिंक हम थर्ड फोर्थ 3 4 दिन के हाँ बाद हम नामचे बाजार पहुंचे, और नामचे बाजार दुनिया का सबसे बड़ा बाजार है, सबसे ऊंचा बाजार है बेसिकली। और ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं वो नामचे बाजार की है। वहां से आगे चलते हुए देंगबुजे करके एक जगह आती है। देंगबुजे जो है वहां पे सबसे बड़ी मोनेस्ट्री है जो पूरे रास्ते में आती है। तो ये मोनेस्ट्री के बाहर का फोटो है। ये हमारी पूरी टीम थी शेरपा की जो हमारे साथ गए थे एवरेस्ट पे। तो हमने यहाँ पे हमारी सबसे पहली पूजा की थी, हमारी सेफ्टी की पूजा, हमारे सक्सेस की पूजा। तो ये उसकी पिक्चर है। उसके आगे अनुजा बताएंगी आपको। ये जैसे मैंने आपको बताया था कि रास्ते में हमने एक प्री एवरेस्ट के लिए एक पीक क्लाइम किया था लोबोचे, वो उस पीक का बेस कैंप है ये। अब बेस कैंप हर पीक का होता है, हर पीक का अपना एक अलग बेस कैंप होता है, और बेस कैंप वो होता है जहाँ तुम्हें सारी मेडिकल फैसिलिटीज मिले, अगर इवैक्यूएशन की जरूरत पड़े तो इवैक्यूएट हो पाओ आप वहां से कंपैरेटिवली इजीली। सो ये उस पीक का बेस कैंप है। ये लोबुचे का हाई कैंप है, कैंप 1 जो लास्ट कैंप था उसका, और वहां से ही हम समिट करने वाले थे। और ये है उस पीक की समिट, और जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ व्यू नहीं है खास, उस दिन वेदर काफी खराब था, और हमने उसके कैंप 1 से करीब करीब रात को 3 बजे चलना चालू किया था, और सुबह आई थिंक 9:30 से
6:30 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
ये हम उस पीक से डिसेंड कर रहे हैं और ये एक टेक्निक है जिसे रैपलिंग कहते हैं, उस टेक्निक से डिसेंड कर रहे हैं जिससे बहुत इजी हो जाता है डिसेंड करना। ये पूरा पीक काफी स्टीप था तो कैंप वन के बाद लगभग हमें पूरा ये रोप का और हमारे जो माउंटेनियरिंग के इक्विपमेंट्स और कुछ टेक्निक्स रहती है उनका पूरा पीक पे इस्तेमाल करना पड़ा। ये जो आपको दिख रहा है जो ग्रेडियंट है स्लोप का, जिस तरह से वो खड़ी चढ़ाई है, बिल्कुल ये वैसा ही था। हम चढ़े भी इसी रास्ते, हम उतरे भी इसी रास्ते। उसके बाद हम वो पीक क्लाइंब करने के बाद हम आगे बढ़े और ये है एवरेस्ट बेस कैंप। एवरेस्ट बेस कैंप वर्ल्ड का लार्जेस्ट बेस कैंप है और जैसे कि आप देख सकते हैं ये येलो डॉट्स जो हैं वो टेंट्स है, और आप फर्स्ट टेंट से लास्ट टेंट तक अगर आप चलना चालू करेंगे तो करीब आपको 1.5-2 आवर्स जितना लग जाएगा। ये पूरी ऊपर से ली गई फोटो है हवा में से जैसे। अब वो टेंट्स में से ये हमारा कैंप था, हमारी कंपनी जिसके साथ हम गए थे क्लाइंबिंग द सेवन समिट्स उनका कैंप था ये। वहाँ काफी एवलांच आते रहते हैं पूरे टाइम बेस कैंप पे, जितने भी टाइम हम थे तो पूरा सराउंडेड है माउंटेन रेंज से, तो हर हर थोड़ी देर में कहीं ना कहीं से एक बड़ा सा एवलांच आता था। यूजुअली बेस कैंप पे रात को पूरा सन्नाटा छाया रहता था तो उस सन्नाटे में अगर कोई आवाज आती थी तो वो एवलांच की आती थी, और ये एवलांच जब आता है, एवलांच मतलब एक बहुत बहुत ज्यादा आइस और स्नो का बड़ा सा टुकड़ा जब एक साथ नीचे धस जाता है उसे एवलांच कहते हैं। तो जब ये आता था तो उसकी एक बहुत ही बड़ी आवाज आती थी, वो डरा देती थी रात को, और चारों ओर बड़े बड़े पीक्स हैं दूसरे तो हर जगह से एवलांच आते रहते थे। अब एवरेस्ट बेस कैंप से कैंप वन जाने के लिए रास्ते में खुम्बू आइसफॉल आता है जो हमें क्रॉस करना पड़ता है, और वो सबसे डेंजरस और सबसे वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट कहलाता है पूरे एवरेस्ट में। तो ये पूजा, हम एवरेस्ट बेस कैंप जब पहुंचते हैं उसके बाद एक बहुत बड़ी पूजा होती है वहाँ, और उस पूजा से पहले कोई भी वो खुम्बू आइसफॉल में एंटर नहीं करता या उसमें कुछ क्लाइंब नहीं करता। और ये पूजा बेसिकली इसलिए होती है कि ये इस पूजा में हम एवरेस्ट से प्रे करते हैं और उनसे परमिशन लेते हैं कि हम आपको क्लाइंब करें और हमारी सेफ रिटर्न के लिए। और ये काफी लंबी पूजा होती है, आई थिंक 5-5 घंटे की पूजा, 4-5 घंटे की पूजा होती है ये। उसके बाद हम फाइनली खुम्बू आइसफॉल एंटर करते हैं और दिस इज हाउ वी गेट रेडी। ये हमारे सारे इक्विपमेंट्स हैं माउंटेनियरिंग के, और हम जब खुम्बू आइसफॉल जाते हैं तो मतलब बेस कैंप पहुंचने के बाद थोड़े दिन हम वहीं प्रैक्टिस करते हैं, हम कैंप वन नहीं जाते। मतलब जब एवरेस्ट क्लाइंब करने जाते हैं तो लोगों को यूजुअली ट्रेंड होते हैं, उन्हें सब आता होता है, तो वहाँ जब वहाँ पहुँच के खाली एक थोड़ा ब्रश अप की जरूरत होती है कि फाइनल टच जैसा, तो उसकी प्रैक्टिस करते हैं हम थोड़े दिन खुम्बू आइसफॉल में। अब जब हम एवरेस्ट क्लाइंब करते हैं तो जैसे बेस कैंप होता है वैसे और 4 कैंप्स लगते हैं पूरे माउंटेन पे, कैंप 1, कैंप 2, कैंप 3 एंड कैंप 4। तो यूजुअली कैसा होता है किसी भी माउंटेन पे इन जनरल, हम सीधे बेस कैंप जाके सीधा ऊपर लाइक टॉप पे समिट करना शुरू नहीं कर देते हैं। एक चीज होती है रोटेशन जो आपको एक्लिमेटाइज करती है वहां की हवा से, क्योंकि वहां की हवा में, क्योंकि वो बहुत ऊंचाई पे है तो हम जहाँ रहते हैं वहां से वहां पे ऑक्सीजन बहुत कम मात्रा में होता है, तो उसके वजह से हमें उस ऑक्सीजन में ब्रीद करना सीखना पड़ता है या उससे यूज टू होना पड़ता है। तो उसके वजह से हम ये रोटेशंस करते हैं। रोटेशंस मतलब क्या कि हम बेस कैंप पे रहते हैं, फिर कैंप वन जाते हैं, कैंप वन में एक रात बिताते हैं और फिर अगले दिन वापस बेस कैंप आ जाते हैं, फिर 2-3 दिन बेस कैंप रह के फिर से कैंप वन जाते हैं, वहां पे रात बिता के कैंप टू जाते हैं, फिर हम बेस कैंप आ जाते हैं।
वैसे कैंप 1, कैंप 2, कैंप 3 और फिर बेस कैंप, तो ऐसे रोटेशंस होते हैं। और रोटेशन सबका अपने हिसाब से होता है, हर टीम का अलग होता है, हर इंसान का अलग होता है उनकी बॉडी के हिसाब से कि वो कितना एक्लिमेटाइज कर पा रहे हैं अपने आप को, तो उनका उस हिसाब से अलग अलग रोटेशंस रहते हैं। तो हमने 3 रोटेशन किए थे बेसिकली, वैसे दो दो ही होने वाले थे पर हमें तीसरा करना पड़ा था क्योंकि बीच में एक फैनी करके जो साइक्लोन आया था उसकी इफेक्ट हमें वहां भी आई थी। तो रोटेशन करने के बाद फाइनली हम जो समिट पुश पे जाते हैं, ये जो फोटो है वो समिट पुश की है। और मैं बता दूं कि हमने समिट पुश स्टार्ट किया था 17 मई को पिछले साल, तो आज हो रही है 18 मई, तो हम मतलब पिछले साल पिछले साल लास्ट 17 मई को हमने स्टार्ट कर दी थी हमारी समिट पुश, फाइनल पुश हमारी टॉप तक की। तो ये है कैंप 1। और बेसिकली जब हम बेस कैंप से निकलते हैं तो यूजुअली हम रात को निकलते हैं, 3 बजे करीब करीब हम चलना दो चालू करते तीन हैं। ऐसा। और क्योंकि रात को ठंड होती है तो आइस एकदम हार्ड होती है और कोई रिस्क नहीं होता, सनलाइट होती है तो यूजुअली आइस पिघलती है और फिर रिस्क होता है एवलांचेस आने का और सब, तो रात को ये रिस्क काफी कम हो जाते हैं इसलिए हम रात को स्टार्ट करते हैं चलना। ये कैंप 1, ये हमारा कैंप 1 था। और यूजुअली कैंप 1 वाज इज रियली फेमस क्योंकि वो बहुत फेमस फॉर इट्स विंड, मतलब वहां बहुत वेदर खराब होती थी, बहुत एवलांचेस आते थे साइड से और आप क्रिवासेस भी जैसे देख बहुत सकते हैं। हैं। हाँ, इस वीडियो में आप जैसे देख सकते हैं, यहाँ हमारे पास बहुत लिमिटेड एक रूट था जिसपे हम चल सकते थे और ज्यादा इधर उधर नहीं जा सकते थे क्योंकि काफी क्रेवासेस थे। क्रेवास क्या होता है? क्रेवास एक बड़ी सी दरार होती है आइस में, आइस के बीच में, जिस जो डिफरेंट टाइप के होते हैं। एक होता है बॉटमलेस क्रेवास, जो जिसकी हमें उसे बॉटमलेस इसलिए कहते हैं क्योंकि उसकी बॉटम है भी या नहीं ये नहीं पता है, कितनी अंदर है, क्योंकि जब आप उसमें देखते हो तो आपको पिच डार्क दिखता है आपको, और कुछ मतलब थोड़ी दूर तक दिखेगा और उसके बाद अंधेरा दिखेगा, और अगर आप उसमें गिर गए तो इट्स मतलब पता नहीं बॉडी भी मिलेगी कि नहीं, इट्स वेरी डेंजरस। सो हमारे पास बहुत लिमिटेड जगह थी चलने के लिए। ये कैंप 1 से कैंप 2 का रास्ता है और वेस्टर्न कुंग कहते हैं इसे। और रास्ते में ऐसी बहुत सारी लेडर्स थी, हॉरिजॉन्टल लेडर्स थी, वर्टिकल लेडर्स थी जो हमें क्रॉस करनी थी। इस वीडियो में आप जैसे देख सकते हैं वहां इतनी भी जगह नहीं है कि एक बंदा अपने दो पैर साथ में रखे। ये जो आपको पीक दिख रहा है सामने वो है एवरेस्ट। और ये पहली बार हमें एवरेस्ट सामने दिखा था आफ्टर जब हमने कैंप 1 से कैंप 2 की तरफ चलना चालू किया, तो उससे पहले हमें एवरेस्ट बेस कैंप से नहीं दिखता है। सो ये बहुत ही स्पेशल मोमेंट था हमारे लिए। ये एक वीडियो है जिसमें एक क्रेवास क्रॉस कर रहे हैं हम एक लेडर की हेल्प से। आप देख सकते हैं कितना डीप है क्रेवास। तो और यूजुअली जब हम ये लेडर क्रॉस करते हैं तो हमने पैरों में शूज के नीचे क्रैम्पॉन्स पहने होते हैं। क्रैम्पॉन्स एक इक्विपमेंट होती है जो हमें आइस में चलने में मदद करती है क्योंकि उसमें कांटे स्पाइक्स जैसे लगे रहते हैं नीचे, तो वो पहन के इस लैडर पे चलना, उस पे बैलेंस बनाना वो काफी डिफिकल्ट होता है। इवन दो हम अपने आप को हमने सेव किया हुआ है, रोप्स के साथ टाई किया हुआ है, सेल्फ एंकर बोलते हैं, तो सेल्फ एंकर किया हुआ है, पर फिर भी वो बैलेंस बनाना इतना डिफिकल्ट रहता है। और वो जो नीचे हमें मतलब दिखती नहीं है बॉटम, जैसे अनुजा ने बताया बॉटमलेस क्रेवास, तो उसके ऊपर से हम जब जा रहे होते हैं तो जो अलग ही एक डर लगता है उसके ऊपर जाने में। ये कैंप 2 है और कैंप 2 एक वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल कैंप था क्योंकि उसकी जब हम नीचे वैली की साइड देखते थे तो हमें पूरा रूट दिखता था, कैंप 1 दिखता था, बेस कैंप दिखता था, दिखता और जब हम दूसरी साइड देखते थे तो हमें एवरेस्ट दिखता था जो हमारा गोल था, जो हम क्लाइंब करने जाने वाले थे। एंड
दूसरा एक वही पीक है एवरेस्ट के बाजू में लोथसे, वो वर्ल्ड का फोर्थ लार्ज हाईएस्ट पीक है, और हमारा जो कैंप थ्री है वो उस लोथसे की, लोथसे का फेज है पूरा, बहुत स्टीप स्लोप है, उसके ऊपर हम कैंप थ्री एस्टैब्लिश करते थे हमारा, तो वो पूरा रूट दिखता था, और वो रूट बहुत टफ है, वो बहुत स्टीप रूट है ये। और जब हम कैंप थ्री जाते थे तो उसके बाद हम 24/7 ऑक्सीजन यूज करते थे, क्योंकि जैसे अदिति ने बताया कि ऑक्सीजन बहुत कम हो जाता है उसके बाद। और कैंप थ्री 7000 मीटर्स पे था, और कोई भी पीक पे 7000 मीटर्स और उसके ऊपर का जो एरिया होता है उसे डेड जोन कहते हैं, क्योंकि वहाँ ऑक्सीजन बहुत ही कम होता है। ये वो लोथसे फेस है जो मैं बता रही थी कि बहुत स्टीप है, और आप जैसे कि देख सकते हैं इस पे आइस, मतलब आपको दिख रहा कि ये कितना स्लिपरी था और इस पे चलना कितना मुश्किल हो सकता था, क्योंकि हम जब चलते थे तो हमें इस पे पहले स्टेप्स पैर से स्नो काट के, आइस काट के ऐसे स्टेप्स बनाने पड़ते थे, और उसके बाद हमें चलना होता था, तो ये इतना एग्जॉस्टिंग हो जाता था वो। कैंप थ्री की फोटो हम ले नहीं पाए थे क्योंकि वो बहुत कम समय के लिए हम वहां पे रुके थे, तो और उसके बाद हमने कंटिन्यू किया, और ये फाइनली कैंप फोर है, साउथ पोल है ये, और ये लास्ट कैंप होता है, इसके बाद कोई कैंप नहीं है एवरेस्ट पे, उसके बाद सीधा समिट है, तो हम वहां पे पहुंच चुके हैं, हमने कैंप एस्टेब्लिश ऑलरेडी कर दिया है। और कैंप फोर पे ऐसा था कि हमें एक, मतलब हम 21st को एक्चुअली समिट करने वाले थे, तो हम 20th रात को, हम 20th दिन तक हम पहुंच चुके थे कैंप फोर पे, और यूजुअली जैसे अनुजा ने बताया कि डेड जोन होता है 7000 के ऊपर, तो 7000 मीटर्स के ऊपर सारे माउंटेनियर्स ट्राई करते हैं कि कम से कम समय बिताएं, पर जब हम कैंप फोर पहुंचे तो वेदर बहुत खराब हो गई थी शाम तक, और उसी रात को हमने सोचा था कि हम समिट के लिए निकलेंगे, पर बिकॉज वेदर बहुत खराब हो गई तो हमने पूरी टीम ने बैठ के डिसाइड किया कि हम उस दिन नहीं बल्कि हम अगले दिन समिट करेंगे अगर वेदर सही रहा तो, क्योंकि अगर खराब वेदर में हम समिट करने जाते तो बहुत ज्यादा चांसेस थे कि हमारा समिट ना हो, और उससे भी ज्यादा चांसेस थे कि हम शायद इंजर्ड होके वापस आए, या हमारी हम शायद ना भी आए वापस, तो एक लाइफ को डेंजर था, तो इसलिए हमने सोचा बैठ के कि इट्स ओके अगर इस साल नहीं होगा तो फिर लाइफ ज्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे समिट से। और तो हमने 21st को शाम को हमने कैंप फोर से चलना चालू किया, करीब शाम 5:30 को, 5:30 को शाम को हमने चलना चालू किया, क्योंकि अब इसमें हुआ क्या कि हम तो समिट करने वाले थे 21st को, पर नहीं हो पाया वेदर के वजह से, और जो लोग नीचे से ये सोच के आए थे कि वो 22nd को समिट करेंगे वो भी अब कैंप फोर पे आ चुके थे, तो अब कैंप फोर पे बहुत सारे लोग हो गए थे, और वेदर 22nd का क्लियर रहा तो हमने चलना चालू किया, और वैसे ही बाकी सब लोगों ने भी चलना चालू किया, तो हमें पता था कि जब थोड़ा आइडिया था कि 22nd को जब हम चलना चालू करेंगे तो बहुत सारे लोग होने वाले हैं और थोड़ी भीड़ होने वाली है, इसलिए हमने इतना जल्दी चालू कर दिया चलना, वरना लोग यूजुअली 8-9 बजे स्टार्ट करते हैं रात को। और हम अब कुछ कुछ फेमस पॉइंट्स है जो टॉप पे जाते हुए आते हैं, जाते वक्त आते हैं, जैसे फर्स्ट कैंप फोर के बाद फर्स्ट ब्रेक हमें मिलता है वो बालकनी पे मिलता है, उससे बालकनी करके एक जगह, एक फेमस स्पॉट है वहाँ, उससे पहले कोई भी जगह नहीं है ब्रेक लेने की, पूरा स्टीप फेज है जिसपे आप रुक नहीं सकते हो, और आफ्टर बालकनी, बालकनी पहुंचने में करीब 6 घंटे लगते हैं यूजुअली, और आफ्टर बालकनी साउथ समिट पे मिलता है ब्रेक, और उधर भी पहुंचने में दूसरे 6-6 घंटे अराउंड लग जाते हैं, और उसके बाद आई थिंक, और कैंप फोर से साउथ समिट दिखता है, जो मेन समिट है एवरेस्ट का वो नहीं दिखता, तो उसके बाद का ब्रेक आई थिंक हम समिट पे ही लेते हैं। ये फोटो ली गई है साउथ समिट से, ये जो नीचे आपको टेंट्स दिख रहे हैं वो कैंप फोर है हमारा, जिसे साउथ कोल भी कहते हैं, और सामने जो पीक दिख रही है वो लोथसे है।
ये सुबह 5:30 को हमने समिट किया और टॉप पे पहुंचे हम। बहुत ही अच्छी फीलिंग थी, बहुत अलग फीलिंग थी, बहुत खुश थे हम। और जैसे कि मतलब हमारे पेरेंट्स भी माउंटेनियर हैं, जैसे मलय जी ने बोला था। और ये हर माउंटेनियर का आई थिंक एवरेस्ट ड्रीम होता ही है कहीं ना कहीं, क्योंकि हर कोई तो नहीं जा सकता एवरेस्ट पे, ओनली माउंटेनियर्स कैन गो। तो हमारे पेरेंट्स का भी ये सपना था, तो हम ये भी सोच के हम बहुत खुश थे कि हमारा सपना तो पूरा हो रहा है, पर साथ में हमारे मॉम डैड का भी सपना पूरा हो रहा है। ये व्यू था टॉप से। ये हम उसके बाद हम दूसरे दिन नीचे हमने डिसेंट चालू कर दिया। और ये एक येलो बैंड करके बहुत ही फेमस एक पार्ट है बीच में, वो क्रॉस कर रहे हैं हम। और जैसे कि अदिति ने समझाया था कि हम क्रैम्पन्स पहनते हैं, उससे स्लो राइड से चलने में तो दिक्कत कम हो जाती है, पर जब हम रॉक पे चलते हैं तो बहुत मुश्किल रहता है रॉक पे चलना, क्योंकि क्योंकि डिफिकल्ट हो जाता है रॉक पे सॉरी चलना, क्योंकि हमारा हाँ ग्रिप नहीं बन पाता, और बिकॉज वो स्टील के स्पाइक्स होते हैं तो वो अंदर रॉक में पियर्स नहीं हो पाते हैं, उसकी वजह से फिसलता है वो उस पे, तो इसलिए डिफिकल्ट हो जाता है। वहाँ काफी एवरेस्ट पे काफी डेथ होती है, तो में से एक ये बहुत ही टफ टाइम होता है हम सब क्लाइंबर्स के लिए, कि जब भी रास्ते में जा रहे हो और ऐसे किसी की बॉडी हो वहां, जब आपको पता है कि आप वही गोल आपका अचीव करने जा रहे हो हैं। और यू हैव टू बी वेरी केयरफुल इन माउंटेन्स एक्चुअली। और आई थिंक अदिति आप कहना चाहेंगे कुछ इसके बारे में। बस यही एक चीज होती है कि जो हमें पता होता है कि हम ये सब देखेंगे, हम ये सब एनकाउंटर करेंगे, लेकिन क्या होता है जब वो चीज एक्चुअली सामने आ जाती है तो उसे फेस करना थोड़ा मुश्किल, इवन तो आपको पता होता है कि ऐसा होने वाला है, पर उसे देख के थोड़ी मुश्किल तो हो ही जाती है, थोड़ा इमोशनली आप यू नो टच हो जाते हो। तो उसके बाद आपको खुद पे फिर भी ये सब देखने के बाद भी एक हिम्मत रखना बहुत जरूरी रहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए आपको गिव अप नहीं करना है, और आपको बहुत ही ज्यादा प्रॉपर ध्यान रखना है चीजों का। ये सब चीजें आपको ये याद भी दिलाती हैं कि अगर आप थोड़ी सी भी मिस्टेक करोगे तो इंसान तो आपको माफ कर देगा, पर जो नेचर होता है, मदर नेचर जो होती है या माउंटेन्स जो होते हैं, वो माफ नहीं करते हैं। तो कोई मिस्टेक की तो कोई गुंजाइश है ही नहीं, क्योंकि यूजुअली ऐसा रहता है कि दूसरे स्पोर्ट्स में जब हम करते हैं तो वो विन होता है, या अगर मैंने कोई गलती करी दूसरे स्पोर्ट्स में, जैसे बास्केटबॉल ले लो या कोई भी और स्पोर्ट ले लो, तो शायद मैं सिर्फ हार जाऊंगी, हमारी टीम हार जाएगी या कुछ, पर जब हम माउंटेन पे होते हैं तो वो सीधा लाइफ पे आ जाता है कि इट इज नॉट अबाउट विनिंग और लूजिंग, इट्स अबाउट लाइफ एंड डेथ। तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो ध्यान में रखनी चाहिए। और ऐसा टाइम आता है जब हम इमोशनली थोड़ा बैक होते हैं तो हमें उस टाइम पे खुद को याद दिलाना होता है कि नहीं, यू आर फाइन, यू नो आगे बढ़ते रहो और ध्यान से बढ़ते रहो। ये समिट के बाद की हमारी बेस कैंप की पिक्चर है, हमारे चेहरे पे आप देख सकते हो, अनुजा को जो हुआ है वो सनबर्न है, मुझे हुआ है वो विंड बर्न है बेसिकली। जब थोड़ा सा, क्योंकि मास्क पहना होता है, गॉगल्स पहने होते हैं, पूरा बॉडी सब कुछ कवर्ड रहता है, पर जो थोड़ा सा एरिया जो एक्सपोज होता है तो वहां पे वो विंड बहुत तेजी से चलती है, कभी कभी 160-170 किलोमीटर पर आवर भी चलती है। तो और साथ में जो स्नो पार्टिकल्स रहते हैं तो वो आपकी स्किन के साथ जब ब्रश होते रहते हैं तो उसके वजह से ये होता है यूजुअली। तो हमें वो भी हुआ था, पर एक अलग ही खुशी थी कि हम जो करने आए थे वो हम कर चुके हैं, और काफी सारी मुश्किलें आई वो सब हमने अच्छे से क्रॉस कर ली, और हम जिंदा हैं, हम सक्सेसफुल हैं, और हमारे कोई कोई हमें कोल्ड इंजरीज इंजरी नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ी चीज कोल्ड इंजरीज की होती है कि एवरेस्ट पे इस साल बहुत सारी डेथ्स हुई, ऑलमोस्ट 11 डेथ्स हुई, और सॉरी लास्ट ईयर 11 डेथ्स हुई,
और साथ में जो लोग इंजर्ड हुए उनका तो कोई मतलब काउंट ही नहीं है, कहीं पे मेंशन ही नहीं किया गया है कि कितने लोगों को इंजरीज हुई है। कोल्ड की वजह से जो इंजरीज होती है वो काफी डेंजरस होती है, कि एक सबसे ज्यादा पॉपुलर इंजरी वो है फ्रॉस्ट बाइट, कि उसमें क्या होता है कि आपके ब्लड में क्लॉट्स हो जाते हैं, गैंग्रेन्स हो जाते हैं, और अगर वो बहुत ज्यादा सीवियर हो जाए तो आपको वो पार्ट जहाँ पे फ्रॉस्टबाइट हुआ है वो काटना पड़ता है। तो हम बहुत ही खुश थे कि हमने इतना ध्यान से सब कुछ किया कि हम अच्छे से हेल्दी समिट भी कर पाए और हमें कोई इंजरी भी नहीं हुई। ये जो मैं फ्रॉस्टबाइट की बात कर रही थी ये वो है, हमारे एक टीम मेंबर को हुआ था ये, और ये 4th डिग्री है, बहुत ही सीवियर, और उनका ये अंगूठा बाद में काटना पड़ा था। तो ये सब चीजें जो होती है वो बहुत ध्यान रखनी पड़ती है माउंटेन पे कि आपको ना हो। अब ये एवरेस्ट क्लाइम करने के बाद जब हम काठमांडू पहुंचे तो हमारे पेरेंट्स हमें रिसीव करने आए थे, और वो बहुत ही एक अलग स्पेशल मोमेंट थी, क्योंकि 2 महीने लगे हमें पूरा एवरेस्ट क्लाइम करने में, और हमारे पेरेंट्स भी जैसे कि मैंने बताया कि माउंटेनियर्स हैं, और उन्हें पता था कि वो हमें कहाँ भेज रहे हैं, क्या क्या तकलीफें आ सकती है, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। तो ये मोमेंट बहुत अलग थी और स्पेशल थी जब हम उनसे पहली बार क्लाइंब करने के बाद मिले। ये हम जहाँ रहते हैं सूरत, उसका एयरपोर्ट है, बहुत ही अच्छा वेलकम मिला था हमें पूरे पेरेंट्स को। तो जब हम क्लाइंब करके आए सूरत वापस, तब हमें सच में रियलाइज हुआ कि हाँ, हमने क्लाइंब किया है और सच में कुछ बहुत अच्छा, बहुत बड़ा अचीव किया है। क्योंकि हम जब वहां नेपाल में थे तो हमें उसकी खुशी थी कि हमने क्लाइंब किया है और हम सेफली वापस आ गए हैं, पर इतनी सारी अलग अलग तरह की न्यूज आ रही थी कि किसी का समिट नहीं हुआ, क्योंकि ये इस चीज के लिए लोग काफी सालों से, काफी टाइम से प्रिपेयर करते हैं और फिर जाते हैं, तो इसमें मेहनत, हर फाइनेंस और सब कुछ बहुत सारा इन्वॉल्व होता है। इसलिए किसी का समिट हुआ नहीं हुआ, कोई लोग वापस आ ही नहीं पाए समिट से, और किसी को इंजरीज हुई, काफी हमारे दोस्त थे जो हॉस्पिटलाइज थे क्योंकि उन्हें इंजरीज हो गई थी, फ्रॉस्टबाइट वगैरह। तो वहां पूरी तरह से खुशी नहीं हो रही थी कि हाँ, हमने ये अचीव कर लिया है, पर जब हम सूरत आए वापस तो इट वॉज अ वेरी डिफरेंट फीलिंग फॉर अस। और आई थिंक जैसे कहते हैं कि जर्नी ऑफ 1,000 माइल्स बिगन्स विद अ सिंगल स्टेप, तो जब ये फर्स्ट जो डिसीजन हमने लिया कि हाँ, हमें एवरेस्ट क्लाइम करना है, हमारे पेरेंट्स के साथ, फैमिली के साथ बैठ के, वो डिसीजन लेना वॉज द टफेस्ट मोमेंट, वो सबसे ज्यादा टफ था। और उसके बाद का तो टफ होता ही है, पर वो कैसे ना कैसे हो जाता है, सबसे टफ डिसीजन लेना होता है आई थिंक। और यूजुअली जब हम ये माउंटेन क्लाइंब करते हैं तो बहुत सारे लोग पूछते हैं ये सवाल कि आपको क्या मिलता है क्लाइंब करके, कि कोई आपको पैसे देते हैं क्लाइंब करने, या क्या है, क्यों करते हैं आप ये, जब आपको पता है कि आपकी जान खतरे में है फिर भी आप करते हैं। तो एक चीज बहुत ही फेमस ये है कि यू डोंट कॉन्कर अ माउंटेन, यू कॉन्कर योर सेल्फ। तो इसका मतलब ये होता है कि जब कोई माउंटेन चढ़ते हैं तो आप सिर्फ माउंटेन चढ़े हैं, ऐसा नहीं है कि आपने उसे कॉन्कर, माउंटेन को कोई कॉन्कर नहीं कर सकता, वो अपने आप में एक अलग ही ताकत है। लेकिन जब आप उसके ऊपर चले जाते हैं तो आप खुद से लड़के, खुद के डर, खुद के फियर्स, खुद की ताकत, वो सब आप कॉन्कर कर जाते हैं। तो उसकी वजह से आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आ जाता है, आप खुद
खुद इतना कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, काफी चीजें आपको सीखने मिलती है। ये एवरेस्ट की जो हमारी जर्नी थी वो पूरी सूरत टू सूरत हमारी 2 महीने की जर्नी थी, तो काफी कुछ हम सीखे इस पूरी 2 महीने में। जब हम माउंटेन पे होते हैं तो वहां नेटवर्क और सब तो होता नहीं है, तो वहां की जो दुनिया होती है वही आपकी दुनिया होती है। वहां जितने लोग होते हैं वही आपके दोस्त है, वही आपका फैमिली है, सब कुछ वही है। तो उस टाइम पे कुछ टाइम ऐसा भी होता है जब आप खुद के साथ बिताते हैं, जब आप किसी के साथ शायद बात नहीं करते, कोई फोन या कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं होता है आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। तो उस टाइम एक ऐसा वक्त आपको मिलता है आपकी लाइफ में जब आप खुद के साथ टाइम बिताते हैं और आप खुद को समझ पाते हैं कि आपको क्या चाहिए, क्या नहीं चाहिए, क्या डिसीजन आपका सही है, आपकी लाइफ में कौन लोग हैं जो आपके लिए सच में इम्पोर्टेंट है। तो वो सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो यहाँ रह के तो मिलना बहुत ही मुश्किल है। तो ये बेसिकली हमारी छोटी सी जर्नी थी, आपको हमने पूरी कोशिश की कि हम आपको बता पाए कैसा था, क्या रहा। काफी मुश्किलें भी आई लेकिन हम वो कर पाए पार। तो एक वी होप कि हम आपको ले जा पाए हो जर्नी पे, एवरेस्ट पे। और उसके बाद जैसे कि ये 7 समिट्स का हम बता रहे थे, अकांक अगुआ सबसे पहला था। 7 समिट्स क्या है? दुनिया के 7 कॉन्टिनेंट है और उन हर एक कॉन्टिनेंट में उसका एक हाईएस्ट पीक है, तो वो 7 समिट्स उसे कहते हैं। तो फर्स्ट हमने 7 स्टार्ट किया, साउथ अमेरिका का अकांकागुआ हमने क्लाइम किया, उसके बाद एशिया का हाईएस्ट एवरेस्ट हमने क्लाइम किया साथ में। उसके बाद मैंने इंडोनेशिया में है कार्स्टन्स पिरामिड, वो क्लाइम किया। उसके बाद एल्ब्रस करके है, रशिया का हाईएस्ट है, वो क्लाइम किया। और उसके बाद हमने किलीमंजारो साथ में क्लाइम किया, और उसके बाद एंटार्क्टिका का विंसन मैसिव करके एक पीक है, वो मैंने क्लाइम किया। और अब एक बाकी है डेनाली, वो होपफुली नेक्स्ट ईयर हम क्लाइम कर पाएंगे। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग अस हियर। आई होप आप सबको अच्छा लगा हो ये देख के, और आप रिलेट रिलेट कर पाए हो कर हमसे। पाए हो। और हम ये कहना चाहेंगे कि कुछ भी हो, कोई सवाल हो, कुछ भी हो जो, या कुछ भी और हो जो आप हमसे कहना चाहें पर्सनली या कुछ, तो इंस्टाग्राम और फेसबुक दोनों पे हमारा पेज है, get.set.adventure। उस पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी मलय जी हैं, बहुत सारे माउंटेनियर्स हैं ये आपके पास कुछ भी पूछने के लिए। तो बस इतना ही। थैंक यू थैंक यू सो सो मच। मच। तो ये थी सूरत की वैद्या सिस्टर। और थोड़ा सा तकनीकी खराबी के कारण मैं हमारा सिस्टम थोड़ा सा हैंग हो गया था।
कल हमारा फेसबुक लाइव है शाम को 7 बजे से, जिसमें आप देखेंगे एक अलग ही रोमांच को राजस्थान का, जिसे जो डेजर्ट एक्सपेडिशन। कल का हमारा फेसबुक लाइव है थोर मोरू अभियान, जिसे प्रस्तुत करेंगे मिस्टर इंद्रनील कुमार शाम को 7 बजे से। तो कल फिर से वापस आइए शाम को 7 बजे, एक बिल्कुल ही नए तरीके के फेसबुक लाइव के लिए। अभी तक हम लोगों ने पहाड़ देखा, अभी तक हम लोगों ने ग्लेशियर देखा, अभी तक हम लोगों ने बहुत सारी चीजें देखी, लेकिन अभी तक फेसबुक लाइव में आप लोगों ने रेगिस्तान को नहीं देखा है। तो कल का फेसबुक लाइव होने जा रहा है बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मजेदार। शाम 7 बजे मिस्टर इंद्रनील कुमार। स्टे सेफ, स्टे एट होम, सी यू टुमारो।